हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नैना कुहू आइडियाज़। इस चैनल पर मैं अनबॉक्सिंग और आइडियाज़ की वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो अनबॉक्सिंग का एक और वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें मंगवाया है मैंने 2 बबल गन का सेट। तो इन बबल गन में हमें डालनी होती है 3 बैटरीज और उसके बाद हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ आया है ये बाउल और लिक्विड। तो लिक्विड को इस बॉल में हमें डाल देना है और इसके बाद इसमें सेल डालने हैं 3। इसके बाद हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो एक साथ ही इससे बहुत सारे बबल्स निकलते हैं। अनबॉक्सिंग की और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।